एक सेकंड बस। तो नहीं दर्द हो रहा है, सर्वाइकल पेन हो रहा है। ओके। नेक में और बैक में बहुत पेन है। 5-6 साल हो गए। अभी बहुत लाइट फील हो रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है। मेरी बहुत टाइम से, बहुत सालों से ये प्रॉब्लम चल रही थी सर्वाइकल की, जो कि 2-2 साल के टाइम पे कभी भी आ जाती थी दोबारा। और अभी जो मुझे आपने ट्रीटमेंट दी है थेरेपी की, उससे बहुत काफ़ी रिलीफ मिल रहा है मुझे, मतलब फील हो रहा है, अच्छा लग रहा है। आप जब तक बॉडी को एक एक मसल्स को आप जैसे जॉइंट को जैसे आवाज़ साउंड के साथ करते हैं, उससे बहुत रिलीफ मिलता है बॉडी को, पता चलता है कि बॉडी में कुछ हो रहा है।